वायनाड का ये क्लब एक जमाने में अंग्रेजों का था। ये बस एक स्पोर्ट्स क्लब है अप्पा, बस कुछ बूढ़े लोग हैं यहाँ। अप्पा वहाँ आएगा और वही आकर तुझे तेरा पहला शिकार दिलवाएगा। मेरे रहते नहीं बेटे, हम शिकार नहीं शिकारी हैं। यहाँ कोई मर्द नहीं है क्या? नहीं है क्या? शिकारी हैं। अरे क्लब वालों, टाइगर देखा है कभी? मैं टाइगर हूँ और साथ में गन भी है। वाह प्रीमियर धमाका राइफल क्लब 13 जुलाई रविवार दोपहर 1 बजे सिर्फ सोनी वाह पर। सोनी वाह पर आने वाली ब्लॉकबस्टर फिल्म्स और शोज के लिए सब्सक्राइब करिए सोनी वाह का यूट्यूब चैनल और जुड़े रहें सुपर हिट्स फिल्मों के लिए आपके फेवरेट चैनल सोनी वाह के साथ।